अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 10 मॉडल कोरोला GLI की मेन इंजन गार्डरी को रिपेयर कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि गार्डरी दोनों साइड से बहुत बुरी तरह गली हुई है। हम आपको बताएंगे कि कैसे हमने गार्डरी की दोनों साइड को एक प्रोफेशनल तरीके से रिपेयर किया। हम आपको इसकी रिपेयरिंग का एक एक स्टेप बताएंगे, बस आप मेरी वीडियो के साथ जुड़े रहिए और वीडियो को फुल वॉच करें। अब आप देख सकते हैं कि गार्डरी की एक साइड से जो पीस गला हुआ था उसको गर्म किया जा रहा है और गर्म कर कर काट कर निकाला जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि उस गले हुए पीस को काट कर निकाला जा रहा है। अब इसके साइज़ का एक और नया पीस तैयार किया जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि पीस को उसकी परफेक्ट जगह पर रख कर काटा जा रहा है। अब वो पीस जिसको हमने काटा था उसको अच्छी तरह सीधा करके लगाया जाएगा। तो अब आप देख सकते हैं कि पीस को उसकी परफेक्ट जगह पर वेल्डिंग किया जा रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि पीस को अच्छी तरह से वेल्डिंग कर दिया गया है। अब दूसरी साइड के पीस को इसी तरह अच्छी तरीके से वेल्डिंग किया जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये साइड कितनी बुरी तरह से गली हुई है। अब इसको इसकी असल हालत में वापस लाया जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस साइड के पीस की भी निशानदेही की जा रही है। अब इसको काट कर इसकी असल जगह पर फिट किया जाएगा। आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए। अब पीस को काटा जा रहा है, काट कर इसको इसकी जगह पर वेल्डिंग किया जाएगा। दोस्तों ये आप देख सकते हैं कि जो पीस गला हुआ था उसको वेल्डिंग की मदद से काटा जा रहा है, फिर उसकी जगह नया पीस लगाया जाएगा। अब दूसरे पीस को भी इसकी असल जगह पर एक प्रोफेशनल तरीके से वेल्डिंग किया जाएगा।
तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि दोनों साइड के पीस अच्छी तरह से वेल्डिंग कर दिए गए हैं। अगर आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसी ही नई अपडेट आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।